अगर आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सर्च पे जाना है और यहाँ पे लिखना है रिंगटोन। ठीक है, रिंगटोन लिखेंगे, जहाँ पर तो नीचे ऑप्शन आ जाता है, देखिए यहाँ पे ये वाला। ठीक है, देखो ये ऑप्शन आ रहा है रिंगटोन का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कई ऑप्शन आ रहे हैं इनकमिंग कॉल का। इस पर आप कोई सी भी रिंगटोन लगा सकते हैं बड़ी आसानी से। ठीक है, यहाँ पे देखो मैसेज की टोन भी दिखा रही है, नोटिफिकेशन की टोन भी दिखा रहा है, अलार्म की टोन भी दिखा रहा है। तो आपको जिसको भी अच्छा करे वो भी आप रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। लोग काफ़ी लंबी वीडियो बना देते हैं, लेकिन मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से बताया है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, इस वीडियो को टारगेट 20 लाइक है, तो 20 लाइक तो कंप्लीट करा ही देना मेरे भाइयों।